Dear students, assalamu alaikum. I hope that you all are fine. So today's our topic is of business studies 11th is interport या और re export. आज हम पढ़ेंगे interport या re export. इसको हम interport या re export कहते हैं. चीजों को export करना. तो re export या interport आप किसको कहते हैं? It involves import of goods. ये वो बिजनेस है जिसको हम इवॉल्व करें इम्पोर्ट ऑफ गुड्स जो होते हैं नॉट टू बी यूज्ड इन होम कंट्री. कोई भी चीज़ जो बाहर मुल्कों से हमारे पास आता है तो उसको हम अपनी कंट्री में यूज नहीं करते हैं, लेकिन उसको हम एक्सपोर्ट करते हैं अनदर कंट्री को, तो उसको हम कहते हैं रे एक्सपोर्ट और इंटरपोर्ट ट्रेड बिजनेस. दैट मीन्स इट इन्वॉल्व्स इम्पोर्ट ऑफ गुड्स. Import of goods not to be used in home country, जो अपने कंट्री में हम उनको यूज नहीं करते हैं इस गर से ताकि हमें ये इनको बेचना है या सेल करना है या एक्सपोर्ट करना है अनदर कंट्री. तो अब हम कोई चीज़ें दूसरे मुल्कों से अपने मुल्क में लाते हैं तो उसको हम अपने मुल्क में नहीं बेचें, लेकिन इस गर से लाते हैं हम कि उनको हम एक्सपोर्ट करें दूसरे मुल्क. That is called the interport trade or re-export. Yeah. Sometimes it means that goods are imported from one country. Goods are imported from one country with the objective of selling or exporting. Selling or exporting to another country. Another country that is known as interport trade. या दैट मीन्स रे एक्सपोर्ट ट्रेड. इनको हम रे एक्सपोर्ट कहते हैं. अगर हम किसी मुल्क से ये चीज़ें लाते हैं पहले खरीदते हैं तो इस गर से हम लाते हैं इनको हम भेजें दूसरे मुल्क को, उसको हम कहेंगे रे एक्सपोर्ट. अपने मुल्क में हम इनको मतलब यूज़ नहीं करेंगे या सेल नहीं करेंगे, लेकिन इन चीज़ों का हम रे एक्सपोर्ट करें दूसरे मुल्कों में. दैट इज़ नोन एज इंटरपोर्ट और रे एक्सपोर्ट ट्रेड. वो समटाइम्स गुड्स आर इम्पोर्टेड फ्रॉम वन कंट्री with the objective of, हमारा objective ये होना चाहिए, of selling or exporting them to another country, that is known as export or interport trade. It involves import of goods not to be used in home country, that is host country, but the purpose of selling to the another country, that is known as re-export और interport trade. वो जो गुड्स हम दूसरे मुल्क से लाते हैं इस गारे से हम इनको बेचें या एक्सपोर्ट करें दूसरे मुल्कों में, वही चीज़ें तो उसको हम कहते हैं re-export. तो re-export that means that goods are imported from one country with the objective of selling or exporting them, with the objective of selling or exporting them to another country is called interport और export business. तो इसके features क्या है? What are the features of this interport या re-export trade? इसके features हैं, हमें goods काफ़ी तादाद में हम मंगवाते हैं दूसरे मुल्कों से इस गर से ताकि हम उनको export करें दूसरे मुल्कों. The goods which are required or kept in the bonded warehouse. तो जो हम goods वो लाते हैं उनको हम तब तक कहाँ रखते हैं? रिक्वायर्ड टू कैप्ट, क्योंकि चीज़ें काफ़ी तादाद में होनी, उनको ये ख़राब नहीं होने चाहिए, स्पॉयल नहीं होने चाहिए, तो उनको हम रखते हैं एक बाउंडेड वेयर हाउस टिल दे आर रे एक्सपोर्टेड. वी हैव टू कैप द गुड्स इन बाउंडेड वेयर हाउस फॉर रे एक्सपोर्ट. Or goods are at that time the goods are kept in the warehouse till they are re-exported. Till they are exported. Till they are exported. उनको हम तब तक bonded warehouse में रखते हैं, warehouse में रखते हैं जहाँ पर चीज़ें खराब नहीं होती हैं, spoil नहीं होते हैं, goods spoil नहीं होते. तो the goods are kept in the bonded warehouse
till they are re-exported, till they are re-exported, till they are re-exported to another country. And there is no duty is paid upon such goods. No duty is, no duty is paid on such goods which are to be exported to another country. So the first feature is that the goods which are required to a mezuzah and are kept in the bonded house till they are re-exported, yeah, till they are exported to another country, and there is no duty is paid upon such goods. Number one. Number two, if we find it necessary, the goods are processed and repacked. If we find it necessary, उसको हम दोबारा पैक भी कर सकें, रिपैक एंड रिपैक, उनको हम क्या प्रोसेस भी कर सकते हैं, या अगर हम उनको जरूरत समझे तो उनको उन चीजों का हमारे दोबारा पैक करें, क्योंकि एक मुल्क से आते हैं हमारे मुल्क में पैक हुई चीजें आती हैं, अगर हम इसको मतलब हमें जरूरत पड़े इनको प्रोसेस करते हैं तो हम इनको हम रीएक्सपोर्ट करते हैं, सॉरी दिस इनको हम रिपैक करते हैं, इनको क्या करते हैं दोबारा पैक इनको करते हैं, ये इसका दूसरा फीचर है. इफ वी फाइंड इट, इफ नेसेसरी वी फाइंड दैट गुड्स आर प्रोसेस्ड एंड रिपैक, इनको प्रोसेस भी किया जाता है और इनको रिपैक भी किया जाता है. तो तीसरी फीचर है, नो इम्पोर्ट ड्यूटी इज लिविड ऑन सच ट्रेड. इस ट्रेड में जो ये इंटरपोर्ट ट्रेड या एक्सपोर्ट ट्रेड है, इसको हम नो इंपोर्ट ड्यूटी इज लिविड, कोई इंपोर्ट ड्यूटी इसमें नहीं लगती ऑन सच ट्रेड, ऑन सच ट्रेड नो इंपोर्ट ड्यूटी इज लिविड ऑन सच ट्रेड, इसमें हमें कोई ड्यूटी नहीं देनी पड़ती. इंपोर्ट ड्यूटी जो इंपोर्ट जो खर्चा आता है, ड्यूटी आता है इसमें, वो हमें नो इंपोर्ट ड्यूटी इज लिविड ऑन सच ट्रेड, जो ये ट्रेड हम करते हैं, जो मतलब कारोबार हम करते हैं, इसमें कोई इंपोर्ट ड्यूटी नहीं लगती है जिनको हम रीएक्सपोर्ट करेंगे, क्योंकि जो हमारे जो चीजें दूसरे मुल्कों से हमारे मुल्क में आते हैं, इस घर से इनको हम बेचें या रीएक्सपोर्ट करें अदर मुल्क, वो देयर इज नो इंपोर्ट ड्यूटी इज लिविड ऑन सच ट्रेड. That means that was a three features of this trade of interport trade. That means interport trade plays a very important role in the foreign trade. क्योंकि ये तजारत हमें करने कहाँ करनी है, foreign trade के साथ, foreign जो countries के साथ, उनके साथ trade करना है. वो this interport plays a very important role in foreign trade. That means external trade, जो हम कहते हैं, या foreign trade इसको कहें, या external trade इसको. So this plays an important role in foreign trade. If it is necessitated, if it is necessitated, where it is difficult to establish direct connection between the producing and consuming countries. Due to the absence of direct communication, there is no direct communication. If there is no direct communication, if it finds the difficulties, finds that the communication failed, difficulty of language and inconvenience. There is difficulty of convenience and inconvenience. It involves huge costs in selling small lots. When we sell these goods in small lots, इट रिक्वायर्स ह्यूज कॉस्ट. अगर हम इनको कम तदाद में स्मॉल लॉट्स में बेचेंगे तो हमें काफी इन पर खर्चा लगता है, इन पर खर्चा लगता है. वो देयर इज, इफ इट इज वी फाइंड इज दैट देयर इज नो डायरेक्ट कम्युनिकेशन बिटवीन द प्रोड्यूसिंग एंड द कंज्यूमिंग कंट्रीज, बिटवीन द प्रोड्यूसिंग कंट्रीज एंड द कंज्यूमिंग कंट्रीज, ड्यू टू द एब्सेंस ऑफ डायरेक्ट कम्युनिकेशन. अगर हम डायरेक्ट कम्युनिकेशन के साथ नहीं कर सकते हैं इन प्रोड्यूसिंग, जो ये प्रोड्यूस करते हैं फॉरेन मुल्कों में ये चीजें, या उनके जो कंज्यूम करते हैं, इफ इट्स दैट मींस इट फाइंड्स इट डिफिकल्ट इन द टर्म्स ऑफ लैंग्वेज एंड इनकन्वीनियंस एंड हाई कॉस्ट्स आर इन्वॉल्वड इन स्मॉल लॉट्स. अगर हम उनको स्मॉल लॉट्स में ले सकते हैं तो उनको इन पर काफी ज्यादा खर्चा है. सो वी हैव टू डील इन व्हाट, इन लार्ज लॉट्स,
बड़े बड़े लॉट्स उसमें उतना खर्चा नहीं आता, अगर हम कम तो उसमें ज्यादा खर्चा आए, क्योंकि वी हैव नो डायरेक्ट कम्युनिकेशन विद द प्रोड्यूसिंग दीज ऑफ दीज प्रोडक्ट दीज प्रोड्यूसिंग एंड मैन्युफैक्चरिंग कंट्रीज, वी हैव नो डायरेक्ट कॉन्ट्रैक्ट विद देम, सो इट फाइंड्स इट डिफिकल्ट, या इट इज वेरी इट कॉस्ट्स ह्यूज कॉस्ट्स व्हेन वी डीलिंग इन स्मॉल लॉट्स. द पोर्ट ऑफ द कंट्री वेयर गुड्स आर इम्पोर्टेड, जो पोर्ट होती है उस कंट्री की, वेयर गुड्स आर इम्पोर्टेड, जहां से गुड्स इम्पोर्ट होते हैं फॉर द पर्पज ऑफ रे एक्सपोर्ट, फॉर द पर्पज ऑफ रे एक्सपोर्ट, इस घर से हम लाते हैं हमको रे एक्सपोर्ट करेंगे. सिंपली एक्ट्स एज ए कलेक्टिंग एंड डिस, जो ये पोर्ट है इट सिंपली एक्ट्स एज ए कलेक्टिंग एंड डिस्ट्रीब्यूटिंग सेंटर, एज ए कलेक्टिंग एंड डिस्ट्रीब्यूटिंग सेंटर, जो ये पोर्ट है इस घर से क्या, well, the port of the country, the port of the country where goods are imported, where goods are imported for the purpose of imported for the imported for the imported for the purpose of re-export, re-export, yeah, interport. Simply acts as a collecting and distributing center. Simply acts. ये simply act करता है क्या? As a distributing, distributing or a collection. Distributing or a collecting center. जो पोर्ट होता है उस कंट्री का, विच वेयर गुड्स आर इंपोर्टेड, वेयर गुड्स आर इंपोर्टेड फॉर द पर्पस ऑफ रे एक्सपोर्टिंग, सिंपली एक्ट्स एज ए कलेक्टिंग और डिस्ट्रीब्यूटिंग सेंटर. द इंपॉर्टेंट सेंटर्स फॉर इंटरपोर्ट ट्रेड, जो इंपॉर्टेंट सेंटर्स है इस इंटरपोर्ट ट्रेड के या इस एक्सपोर्ट ट्रेड के, वो कहां पर है? लंदन है. हांगकांग है, कहां पर है? लंदन में है. हांगकांग, एम्स्टर्डम या सिंगापुर के, ये मराकिस है जो इस इंटरपोर्ट ट्रेड के लिए काफी मशहूर है, जहां पर ये कारोबार ज्यादा होता है. कहां पर? लंदन में, हांगकांग या एम्स्टर्डम या सिंगापुर. दिस प्लेज ए वेरी इंपॉर्टेंट रोल इन द फॉरेन ट्रेड, इन द फॉरेन ट्रेड. तो ये था इंटरपोर्ट ट्रेड. वो इंटरपोर्ट ट्रेड, इट इन्वॉल्व्स इंपोर्ट ऑफ गुड्स नॉट टू बी यूज्ड इन होम कंट्री बट फॉर एक्सपोर्टिंग देम टू अनदर कंट्री, इज कॉल्ड द इंटरपोर्ट ट्रेड. यानी इस गर्ज से हम लाते हैं कि इनको हम दोबारा रीएक्सपोर्ट करें या इंटरपोर्ट करें दूसरे मुल्कों को. इस गर्ज से हम इन चीजों को लाते हैं. तब तक हम इन चीजों को बॉन्डेड वेयर हाउस में रख सकते हैं, जब उनको हम जरूरत पड़ती है तो उनको हम एक्सपोर्ट करते हैं दूसरे मुल्कों के. इफ इट इज नेसेसरी द गुड्स कैन बी प्रोसेस्ड एंड रिपैक्ड, नो इंपोर्ट ड्यूटी इज लिविड इन इन सच ट्रेड. तो मुझे उम्मीद है कि ये था शॉर्ट नोट किसके मतलब, इंटरपोर्ट या रीएक्सपोर्ट ट्रेड के. मुझे उम्मीद है कि आपको ये टॉपिक समझ आया होगा. शुक्रिया.